हाय गैस, अभी फिर ड्यूटी चालू होने वाला है हम लोगों का। अभी जा रहे हैं कंपनी में काम करने। आप लोग देखिए। पिछली बार वीडियो में दिखाए थे आपको, वही मशीन है। ये मशीन पे हम काम करते हैं। ये देखिए, अभी चालू है मशीन। इस कंपनी में काम करते हैं, टाइम से आते हैं और टाइम से जाते हैं। ये देखिए, अगर अंदर स्क्रॉप चला जाता है ना, ये इसके अंदर देखिए, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, निकाल देते हैं, वापस सही करके वापस पीस डाल के तब जाके चालू करते हैं। ये देखिए, साफ़ हो गया। अब ये पीस लेंगे, लेने के बाद इसको वापस डालेंगे। देखिए, डाल दिए पीस। अब ये गेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद ये चालू करेंगे। देखिए, अब ये मशीन चालू हो गया। ये देखिए, लेथ मशीन है। जब मशीन में पीस में कोई दिक्कत आता है तो वापस सही करने के लिए मशीन में आदमी सही करता है इसे। देखिए, ये है, ये चलाने का है। इसको चलाने के बाद ये देखिए, फिर इसके बाद वापस इसमें लगाता है पीस लगाने के बाद इसको सही करता है, रिपेयरिंग करता है। ये देखिए, पीस हो गया। अब इसको निकालेंगे, गेट खुलेंगे। उसके बाद ये देखिए, ये पीस रेडी हो गया। एक साइड बाकी है अभी। फिर वापस दूसरा डालेंगे। डाल दिए, वापस फिर से चालू करेंगे। ये हमारे ऑनर का ऑफिस है, जिसमें ऑनर आके बैठते हैं। पेमेंट यहीं से मिलता है, ये ऑफिस में। ये सीढ़ी जो है चढ़ने का है ऊपर। ये एक आंटी वहाँ काम कर रही है, उनसे बात करेंगे। उनको हिंदी आता नहीं है, वो कहना है, बोले कि मैं वापस आपको हिंदी में बता दूँगा। ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀಯ ಆಂಟಿ? ಏನಿಲ್ಲ, ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಹೌದಾ? ಸರಿ. ये बोल रहे हैं कि काम करते हैं, ಆಮೇಲೆ ಇದು ಬಾಸ್ ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಸಂಬಳ ಕೊಡ್ತಾರೆ? ಬಾಸ್ ಒಳ್ಳೆ ಬಾಸು, ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಸಂಬಳ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಇಂಥ ಬಾಸ್ ನಮಗೆ ಸಿಕ್ಕಿರೋದು ಪುಣ್ಯ, ನಮ್ಮ ಪುಣ್ಯ. ये बोल ಒಳ್ಳೆ रहे ಕಂಪ್ನಿ. सही। मैं इससे पूछा हूँ कि बॉस ऑनर जो है वो पेमेंट सही देता है क्या? बोला कि एकदम करेक्ट में टाइम टू टाइम पेमेंट देता है इनको। और मैं इससे पूछता हूँ अभी कि काम करती है तो कोई दिक्कत नहीं है ना? मैं पूछता हूँ। ಅಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಲ್ಲ, ಏನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇಲ್ಲ ನಿಮಗೆ? ಏನೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ. ನಾವು 20 ವರ್ಷದಿಂದ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ವಿ. ಏನೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ ನನಗೆ. ನಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ಮನೆ ಇರೋ ಥರ ಇದೆ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ರಿ ಇದು. सही। ये बोल रहे हैं कि हम बहुत दिन से काम कर रहे हैं, बस ये समझता है कि अपना कंपनी है, अपनी कंपनी के हिसाब से बॉस मुझे रखता है यहाँ पे। ये देखिए, इनको कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत दिन से ही काम कर रही है। अभी आंटी से एक बात और पूछेंगे कि यहाँ कितना आदमी काम करता है और किसका पेमेंट कितना है। पूछते हैं इनसे क्या बोलती है। आंटी, ಕಂಪನಿಯಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ? ಕಂಪ್ನಿಲಿ 10 ಜನ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ. 10 ಜನ? ಹಾಂ. ಆಮೇಲೆ ಸಂಬಳ ಎಷ್ಟು ಗೊತ್ತು ನಿಮಗೆ? ಅವ್ರವ್ರ ಸಂಬಳ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹೌದಾ? ಸಂಬಳ ಎಲ್ಲ ಕರೆಕ್ಟಾಗಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಬಾಸು ಒಳ್ಳೆಯವರು. ಕಂಪ್ನಿ ಬಗ್ಗೆ ಏನೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ. ನೀನು ಎಷ್ಟು ಕೆಲಸ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಡೀತದೆ. ನೀನು ಎಷ್ಟು ಕಾಸು? ಏನು ಸಂಬಳನ? ಸಂಬಳ? ಸಂಬಳ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಹೌದಾ? सही। ये बोल रहे हैं, मैं इनसे पूछा हूँ कि ये कंपनी में कितना आदमी काम करता है, तो ये बोल रही है कि 10 आदमी काम करता है। मैं इनसे पूछा हूँ कि सबका पेमेंट कितना है, तो बोल रही है किसका कितना पेमेंट है ये मुझे मालूम नहीं, मुझे ही पेमेंट अच्छा मिलता है। देखिए, इनको भी कोई दिक्कत नहीं है।